मतलब आपके पास टिकट नहीं है, आप एक काम कीजिए, आप अभी यहीं उतर जाइए। हाँ? आइए। अरे पंच साहब पाइप में घुस जाते मैं आपको घेवर कहेंगे। अरे आइए ना, आइए आइए, बड़े मीठे हैं। अरे वो साथ में आइए ना, आइए ना। क्या पंच साहब, कौन सी बड़ी बात हो गई? आप ये डब्बा पकड़िए, डब्बा पकड़िए। पंच साहब, अब आपसे दुश्मनी करके हम सफर कर सकते हैं क्या ट्रेन में? कभी समझता नहीं है आप। कभी नहीं कर सकते पंच साहब। अरे आप हैं तो हम हैं। आप ये घेवर खाइए, घेवर खाइए, डायबिटीज खाइए, इतना मीठा अरे खाइए। हो गया? अरे और क्या जी, मान ही नहीं रहा था, नखरे कर रहा था। बाद में 400 लिए।